आपके साथ यहाँ पे हम अपने फिजिट स्पिनर या फिर हैंड स्पिनर के साथ तो हम देखने वाले हैं कि ये पानी में कैसा घूमता है। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी ये बहुत अच्छा से घूम रहा है। तो आइए मेरे साथ और देखते हैं ये कैसा घूमता है पानी में। थोड़े लंबे बनाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हम पहुंचने वाले हैं और हम पहुंच चुके हैं अपने बाथरूम में और हम बनाएंगे वीडियो। और ये पानी उछालता हुआ अभी तक घूम रहा है जैसा कि आप देख सकते हो। और दोबारा से हम ट्राई करेंगे और ये देखिए अभी तक घूम रहा है। मतलब ये फिजिट स्पिनर पानी में भी बहुत अच्छे से अपना काम करता है। ये हम पानी में भी डाल देंगे और हम इसको निकालेंगे। देखिए ये अभी तक घूम रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं। ये अभी तक घूम रहा है। तो ये मेरी सेकंड वीडियो है और ये पानी उछालता हुआ अभी तक बहुत तेजी से चल रहा है जैसे कि आप देख रहे हैं। ये दोबारा से करेंगे हम। ये देखिए अभी तक मतलब ये चल रहा है। तो हम दोबारा से अब इसको लेटा के करेंगे ऐसे। ये देखिए पानी उड़ा और ये अभी तक घूम रहा है। तो फिजिट स्पिनर को लेके आप खुद फुल वाटर टेस्ट कर सकते हैं। इसको कुछ नहीं होता। एक बार फिर से देखिए अभी भी बहुत तेजी से घूम रहा है। अब बाहर आ जाओ, चलो नहाना है मेरे को। घूम लो जरा।